BC वैनकवर हैवी स्नोस्टॉर्म 2022। BC वैनकवर हाईवे पे गाड़ी चलाना जो है बहुत ही मुश्किल है। उस टाइम मुश्किल है जिस टाइम स्नो स्टॉर्म जो है आता है, तो इस वजह से जो है इन रोडों पे जो है हाईवे पे गाड़ी को चलाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। ट्रैफिक जो है जाम हो जाती है काफ़ी। तो ये जो है कुछ किलोमीटर का फासला जो है तय करने में काफ़ी टाइम लग जाता है। इसलिए जो है स्नो के हवाले से जब स्नो स्टॉर्म आए तो बेहतर यही है कि अपने घरों में रहा जाए, गाड़ी पे सफ़र करने से गुरेज करें। थैंक यू। आज वीडियो